सामाजिक प्रवेश, जैसे कि हमारे आसपास की जो चीजें होती हैं, हमारे हेल्पर जो होते हैं, उनके बारे में हम क्रिया करेंगे। हमारी क्रिया का नाम है हॉस्पिटल। हॉस्पिटल में कौन कौन होते हैं? डॉक्टर, नर्स। हॉस्पिटल में डॉक्टर और नर्स होते हैं, जहाँ पर लोग बीमार होने पर दवाइयाँ लेने जाते हैं, इलाज करवाने के लिए जाते हैं। ध्यान से देखो जी, ये किसकी पिक्चर है? हॉस्पिटल। ये कौन है? डॉक्टर। और ये क्या है? नर्स। हम जब हम बीमार हो जाते हैं तो डॉक्टर के पास दवाई लेने के लिए जाते हैं। जैसे किसी बच्चे को, हाँ जी बच्चों, जब हम बीमार हो जाते हैं तो डॉक्टर के पास दवाई लेने के लिए जाते हैं। कहाँ जाते हैं? डॉक्टर के पास दवाई लेने। ये देखो डॉक्टर, जो बच्चे ज्यादा बीमार हो जाते हैं ना, जो बच्चे ज्यादा बीमार हो जाते हैं तो डॉक्टर उस पर क्या लगाते हैं? जिसमें सुई, इंजेक्शन कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? ये देखो, ये वाले डॉक्टर ने अपने गले में क्या पाया हुआ है? स्टेथोस्कोप। क्या पाया गुरदीप्ता? स्टेथोस्कोप। जसमीत मुंह से हाथ निकालो। स्टेथोस्कोप। जो डॉक्टर होते हैं वो मरीजों का क्या करते हैं? इलाज करते हैं। सुमन, क्या करते हैं? आप भी जब बीमार हो जाते हो तो दवाई लेने जाते हो? आपको दवाई अच्छी लगती है? नहीं, किसी के बच्चे को भी दवाई खाना अच्छा नहीं लगता। नहीं लगता? दवाई क्या होती है? कड़वी होती है ना? हाँ जी मैम। और इंजेक्शन से तो हमें सभी को डर लगता है ना? इंजेक्शन से सभी को डर लगता है, चाहे वो छोटा बच्चा है या बड़ा बच्चा है। ओके, तो आपको ये वाली देखो, नर्स क्या करती है? जब मरीज को हम दवाई दे देते हैं तो उसकी क्या करती है? देखभाल करती है। क्या करती है? कि मरीज की स्थिति, कंडीशन कैसी चल रही है। क्या करती है? कंडीशन चेक करती है, वो देखभाल करती है। उसका काम होता है मरीज की देखभाल करना। समझ में आया बच्चे आपको? हॉस्पिटल में कौन होता है? डॉक्टर, नर्स। अब हम पढ़ेंगे कविता। ये है डॉक्टर से संबंधित कविता का फ्लैश कार्ड। इसमें मैं आपको एक पोएम सुनाऊंगी। सभी बोलो, आज रविवार है, आज रविवार है, तोते को बुखार है, तोते को बुखार है, तोता गया डॉक्टर के पास, तोता गया डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने लगाई सुई, डॉक्टर ने लगाई सुई, तोता करता उई उई उई, तोता करता उई उई उई। उई उई उसने इसीलिए कहा है क्योंकि उसे क्या लगा था? दुख लगा था। आप सुनाओगे सभी पोएम? हनी सिंह, यू कैन स्टैंड अप एंड कम हियर, स्पीक नाउ। पोएम ऊंची आवाज में बोलना शुरू करो। आज वेरी गुड, सुनाना शुरू करें पोएम ऐसे करके। आज पहले ये सुनाएगा, आप सुनोगे। अब सुनो। आज डॉक्टर ने, वेरी गुड। जिसमें सिंह, आप सभी ने सुनना है, सुनाएंगे ये। जिसमें सिंह, यू कम हियर, यहाँ पे आओ, सुनाओ फटाफट। आज एक्शन भी करो। तोते, यहाँ पे एक्शन आ रहा है। वेरी गुड। ये बताओ, अगर
अच्छी लगती है? नो, किसी बच्चे को दवाई खानी अच्छी नहीं लगती। क्यों नहीं लगती? क्यों नहीं लगती? क्योंकि दवाई क्या होती है? कड़वी होती है। अब जशमीत की टर्न है। जशमीत पानी